الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني اقبل صلاتي وللصواب اهديني يا ربي يا من هو مرشدي أيقنت أن إليك مرادي وموعدي فعشقت كل حروف كتابك معتادي ومقتدي بنبيك الأمين يا ربي يا من هو مرشدي أيقنت أن إليك مرادي وموعدي فعشقت كل حروف كتابك معتادي ومقتدي بنبيك الأمين فعشقت كل حروف كتابك معتادي ومقتدي بنبيك الأمين الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں ہم اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس سے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عزوجل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا حقدار صرف اللہ ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں اور گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہیں اور اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر ان کے اہل و عیال پر ان کے صحابہ پر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انشاءاللہ تعالی سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 17 سے آج ہم سٹارٹ کریں گے ایک دفعہ دوبارہ دیکھتے ہیں کہ ہم نے کیا کیا اور آئی ہوپ کہ جو میں نے آپ لوگوں کو ہوم ورک دیا تھا کہ ان آیتوں میں جن کیٹیگریز کے بارے میں بتایا گیا ہے ان کو جو ہے آپ کے لیے لسٹ بنائیں گے اور ایک دفعہ اپنا محاسبہ کریں گے اپنا حساب لیں گے کہ میں کہاں سٹینڈ کرتی ہوں مجھے کن ایریاز میں ورک کرنا ہے مجھے کن چیزوں کے اوپر ابھی جو ہے محنت کرنی ہے اور کیا کیا چینجز جو ہے میرے اندر لانا ہے کیونکہ قرآن جو ہے اگر ہمارے اوپر اثر نہیں کر رہی ہے اور اس کے بعد ہماری زندگی میں تبدیلی نہیں آئی تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے ٹھیک ہے تو ہم نے پچھلے سیشن میں لیا تھا کہ پہلے تو ہم نے سورۃ البقرہ کی جو ہے فضیلتیں وغیرہ لی تھی پھر اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم یہ کتاب نہیں کوئی شک اس میں اور اگر یہ کیا ہے ہدایت ہے متقین کے لیے اور اگر اس کتاب سے ہدایت چاہیے تو ہمیں کیا کرنا ہے سب سے پہلے متقی بننا ہے اپنے اندر تقویٰ لانا ہے اور متقی لوگ کیسے ہوتے ہیں جو ایمان لاتے ہیں غیب پر اور قائم کرتے ہیں نماز اور جو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا یعنی جو اللہ تعالیٰ نے رزق دیا وہ کیا کرتے ہیں اس میں سے خرچ کرتے ہیں اب آپ دیکھیے کہ میرا ایمان بالغیب کتنا ہے سب سے پہلے
ईमान बिल गैब मेरा कितना है, यानी मैं अल्लाह ताला के ऊपर क्या मैं यानी अल्लाह ताला के ऊपर यकीन, फरिश्तों के ऊपर यकीन, किताबों के ऊपर यकीन, रसूल रसूलों के ऊपर यकीन, अपनी तकदीर के ऊपर यकीन कितना जो है मेरे ऊपर है, मेरा ईमान क्या है, किस लेवल का है, ये मुझे चेक करना है। ठीक है, वाकई क्या मुझे अल्लाह ताला के ऊपर यकीन है, वाकई क्या मैं अल्लाह ताला से गैब में, हाजिर में, लोगों के प्रेजेंस में, लोगों के एब्सेंस में उतना ही डरती हूँ, वाकई क्या कयामत के ऊपर मेरा यकीन है, वाकई जो है क्या फरिश्तों के ऊपर मेरा यकीन है जो मेरे आमालनामा लिख रहे हैं। ये सारी चीज़ें खुद से सवाल करना है कि गैब के ऊपर मेरा कितना ईमान है। देन नमाज को कायम करना, इसको काफ़ी हमने डिटेल में लिया, तो मेरी नमाजें कहाँ हैं, कैसी है, किस क्वालिटी की है, उसमें खुशुखुजू कितना है, मेरी नमाजें कैसी है, ये मुझे चेक करना है। ये अगर हम खुद को नहीं चेक करेंगे, ये मैं आपको नहीं चेक कर सकती, आप मुझे नहीं चेक कर सकते, ये हमको खुद को अपने आप को ये सारी चीजें चेक करना है। जो अल्लाह ताला ने नाजिल किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, यानी कुरान के ऊपर मेरा कितना यकीन है, यानी कुरान के ऊपर ये तो हम मानते हैं कि कुरान जो है मुसलमानों की किताब है, इसकी उसमें जो है इसको पढ़ना है, पढ़ने पर अज्र है, लेकिन वाकई अगर यकीन है कि क्या यकीन है कि पहले ही जो है बिगिनिंग में दूसरी आयत में बता दिया गया कि ये हिदायत है, गाइडेंस है, तो आप सोचिए कि मैं कितना इससे हिदायत लेती हूँ, कितना इसकी रोशनी में अपनी ज़िंदगी गुजारती हूँ, इसका मुकाम क्या है, मैं जब कोई भी ज़िंदगी में कोई काम करती हूँ क्या मैं कुरान की तरफ देखती हूँ, उसकी अहकामात की तरफ देखती हूँ कि इसके अहकामात की रोशनी में मुझे कुछ मुझे कैसे अमल करना है, या मैं अपनी मन मर्जी से अमल करती हूँ। तो ये सवालात के जवाबात से हमको पता चलेगा कि यहाँ पर अल्लाह ताला जो बोल रहे हैं ईमान, वो ईमान कितना मेरा जो है पक्का है, और आखिरत पर यकीन कितना आखिरत पर यकीन है, यानी जितना मेरा पक्का यकीन होगा उतनी मेरी उस चीज़ के लिए तैयारी होगी, यानी मैं जितना प्रिपेयर कर रही हूँ उस चीज़ के लिए, उसका मतलब ये है कि मुझे उसके ऊपर उतना पक्का यकीन है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये सिफात जिसके अंदर होंगी वो कामयाब होगा। तो क्या ये सिफात को मेरे अंदर पैदा करना, या इन कैरेक्टरिस्टिक्स को अपने अंदर लाना और इसके थ्रू दुनिया और आखिरत की कामयाबी हासिल करना, क्या ये मेरे लिए कामयाबी का मुकाम रखती है? यानी हर एक के नज़र में कामयाब होना एक अलग अलग चीज़ आती है, मैं ये कर लूँगी तो कामयाब हो जाऊँगी, मैं ये कर ली, क्या वाकई में ही मेरा यकीन, मेरा ईमान इतना पक्का है कि इन चीज़ों को मैं अचीव कर लूँ, या इन सिफात को मैं अपने अंदर ला लूँ, या ये लेवल का मेरा ईमान हो जाए तो फिर मैं कामयाब हो जाऊँगी? तो ये मुझे अपने आप से सवाल करना है, तब हमको पता चलेगा कि मेरा जो है ईमान, या मेरे अंदर जो सिफात है, या ये क्वालिटीज़ मेरे अंदर है या नहीं है। तो हम ले रहे थे कि मुत्तकी के क्या सिफात है, और यहाँ पर हमें अपने आप को चेक करना है। ठीक है, अब चलो अल्हम्दुलिल्लाह मुत्तकीन के जो सिफात है उनके बारे में हम लोगों ने लिया, तो अब सेकेंड कैटेगरी क्या है? अल्लाह ताला कह रहे हैं काफिरों के बारे में, और काफिरों के बारे में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने उनके दिलों के ऊपर मोहर लगा दी और उनके कानों के ऊपर मोहर लगा दी। अब आप देखिए कि दिलों के ऊपर मोहर लगा दी और कानों के ऊपर मोहर लगा दी, ये तो जो है सुनने में उतनी ख़तरनाक बात नहीं लगती है, लेकिन अगर थोड़ी सी इसको गहराई में हम जाकर देखें, तो जब दिलों के ऊपर और कानों के ऊपर मोहर लग जाती है तब क्या होता है? तब होता ये है कि जब हिदायत की बात यहाँ वहाँ से आती है तो हम उसको एक्सेप्ट नहीं करते, उसके ऊपर अमल नहीं करते। तो यहाँ पर हमें अपने आप के ऊपर सोचना है कि जब कोई सही बात, हिदायत की बात, अमल करने वाली बात मेरे पास आती है, तो फिर मेरा क्या रवैया होता है, मेरा क्या अमल होता है, मैं क्या करती हूँ? अगर मैं एक कान से सुनकर उसको एक कान से निकाल देती हूँ, तो फिर यहाँ पर बहुत सोचने की बात है कि कहीं जो है दिल के ऊपर मोहर तो नहीं लग गई है। फिर आगे अल्लाह ताला क्या बताते हैं? अल्लाह ताला बताते हैं कि उनके आँखों के ऊपर पर्दा है और उनके लिए दर्दनाक अजाब है। फिर तीसरी कैटेगरी, ये बहुत ही ख़तरनाक कैटेगरी है,
इसके बारे में अल्लाह ताला कहते हैं कि ये क्या करते हैं, वो धोखा देते हैं अल्लाह ताला को और उन लोगों को जो ईमान लेकर आए। अब आप देखिए कि ये अल्लाह ताला यहाँ पर हमको बिगिनिंग में ही कह रहे हैं कि अपना क्या करो, हिसाब लो, देखो तुम कहाँ स्टैंड करते हो। जो है लोग आते हैं और बोलते हैं, कुरान पढ़ते हैं लेकिन हिदायत नहीं आती, कहीं जाने अनजाने में ये चीज़ें हमारी अंदर तो नहीं जा रही है। ये बहुत सोचने वाली बात है, बहुत बहुत सोचने वाली बात है कि अगर कुरान हमारे पास आती है, यानी कुरान की बात हमारे पास आती है, कोई चीज़ पर अमल करना है तो मैं कहाँ स्टैंड करती हूँ, कहीं मेरे दिल पर मोहर तो नहीं है, कहीं मेरे आँखों पर पर्दा तो नहीं है। अब आप यहाँ पर देखिए, धोखा देते हैं अल्लाह ताला को और उन लोगों को जो ईमान लाते हैं। यानी अब यहाँ पर मुझे या फिर हमें अपने आप के बारे में सोचना है कि मेरा अमल मुत्तकी लोगों के साथ कैसा होता है, मेरा अमल दीनी महफिलों में कैसा होता है। यानी जैसे ही कोई दीनदार बहन दिखी, उसके सामने जो है पर्दा कर लिया या उसके सामने नमाज पढ़ ली, और अकेले में मैं ऐसा नहीं। यानी दीनी महफिलों में लुक हमारा डिफरेंट होता है, अबाया पहन लिए, पर्दा कर लिए, निकाब जो है कर लिए, लेकिन जब दीनी महफिल नहीं होती, दीनी महफिलों से दूर होते हैं या दीनदार लोगों से, मुत्तकी लोगों से, प्रैक्टिसिंग पीपल से अगर हम दूर होते हुए भी वैसा ही अमल नहीं है जैसा उनके साथ है या जैसा वैसी महफिलों में है, तो फिर यहाँ पर अगेन सोचना है कि मैं किसको धोखा दे रही हूँ। मैं अल्लाह ताला को और ईमान वालों को क्या धोखा दे रही हूँ? अल्लाह ताला कह रहे हैं यहाँ पर, धोखा देते हैं उन लोगों को जो ईमान लाए और धोखा देते हैं अल्लाह ताला को और उन लोगों को जो ईमान लाए, और नहीं वो धोखा देते मगर अपने नफ्सों को, और नहीं वो शऊर रखते। उनके दिलों में बीमारी है। बीमारी दिलों में किस वजह से है? अल्लाह ताला कह रहे हैं उनके दिलों में बीमारी है, तो अल्लाह ताला ने ज्यादा कर दिया उनको बीमारी में, और उनके लिए दर्दनाक अजाब है बवजह उसके के वो झूठ बोलते। यानी झूठ बोलते, ये झूठ अगेन मुनाफिकत की सिफत है और ये मुनाफिकीन के अंदर होती है। अब आप देखिए, झूठ, झूठ क्या है? छोटी छोटी बातों में झूठ, कभी शान बगाड़ने में झूठ कि हम ऐसे हैं, वैसे हैं, मैं तो ये करती हूँ, वो करती हूँ, कभी बच्चों के सामने झूठ, कभी उनसे बातें छिपाने झूठ, कभी बच्चों को डराने झूठ, माँ बाप से झूठ, शोहर से झूठ, दोस्तों से झूठ, झूठे मैसेजेस, दुकानदार से झूठ कि मैं साथ की दुकान से जो है अभी इतने में देख कर आई, टेलर से झूठ कि दो दिन के बाद शादी या दावत है तो आज है। अब आप देखिए, कन्वर्सेशन में कितनी झूठ आ जाती है, कहीं लेट हो गए तो झूठे एक्सक्यूजेस, टाइम पर कोई काम कंप्लीट नहीं हुआ तो झूठ। झूठ मुनाफिकत की अलामत है। कहीं जो है इनविटेशन आई, जाना दिल नहीं है तो झूठ। अब आप देखिए, झूठ हमारी जिंदगियों में कहां से आ गया, और ये झूठ आना नहीं है, क्योंकि झूठ जो है मुनाफिकत की अलामत है और ये झूठ बोलने की वजह से दर्दनाक अजाब है। अब्दुल्ला बिन मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, बुखारी और मुस्लिम की हदीस ये है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, सच्चाई नेकी का रास्ता दिखाती है और नेकी जन्नत में ले जाती है। आप देखिए, सच्चाई नेकी का रास्ता दिखाती है और ये जन्नत में ले जाती है, और आदमी बराबर सच बोलता रहता है यहाँ तक कि वो अल्लाह ताला के पास सच्चा लिखा जाता है, और झूठ बुराई का रास्ता दिखाती है और बुराई दोजख में ले जाती है, और आदमी बराबर झूठ बोलता रहता है यहाँ तक कि अल्लाह ताला के पास झूठा लिखा जाता है। यानी सच कहते कहते इंसान जो है जन्नत तक जा सकता है, और झूठ कहते कहते इंसान जहन्नुम तक जा सकता है। सोचने की बात है यहाँ पर कि हम कहाँ हैं, कितने सच्चे हैं और कितने झूठे हैं। ये आप देखिए, सही बुखारी और मुस्लिम दोनों की जो है एक और हदीस है, अब्दुल्ला बिन अमर बिन अलास रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जिस आदमी में चार आदतें पाई जाए वो पक्का मुनाफिक है। और वो चार आदतें क्या है? अमानत रखी जाए, ने काफी लंबी हदीस है जिसके अंदर से मैं सिर्फ आपको चार आदतें बता रही हूँ, अमानत रखी जाए तो खयानत करे, बात करे तो झूठ बोले, वादा करे तो वादा खिलाफी करे, झगड़ा करे तो गाली गलौज करे। अब आप देखिए, चारों चीज़ें हमारे माशरे में और हमारे माशरे के मुसलमानों में काफ़ी कॉमन है। क्या? अमानत रखी जाए तो खयानत करे,
बात करे तो झूठ बोले, वादा करे तो वादा खिलाफी करे, झगड़ा करे तो गाली गलौज। अब आप देखिए, ये चेक करना है कि मेरी बातचीत में, मेरे वादों में, मेरे कमिटमेंट्स में मैं कहाँ हूँ। अब आप देखिए, इतना कॉमन है पैसे ले गए खर्च पर, वादा किए कि कल लाऊंगा या लाऊंगी, गायब। उसके बाद बिजनेस में कल डिलीवरी करेंगे, एक हफ्ते तक कोई डिलीवरी नहीं। और उसके बाद मिलने के लिए मैं कल आऊंगी, और आप देखिए झूठे वादे भी अल्लाह ताला को वो कर कहते, अल्लाह का नाम लेकर इंशाअल्लाह कल आऊंगी, लेकिन वो फिर कल कभी नहीं आता। ये सारी मेरी बहनों मुनाफ़क़त की अलामत है, और ये सिफात अगर अंदर है या इनमें से कोई भी चीज़ है तो फिर बहुत जो है ख़तरे की बात है। फिर फसाद को इस्लाह का नाम देते हैं, ये कितना कॉमन है आप देखिए। फसाद क्या चीज़ है? फसाद जो है बिगाड़ पैदा करना, वो माशरे में आप किसी भी शक्ल में हो सकता है, यानी फिजिकल फॉर्म में भी हो सकता है, या फिर कोई फिजिकली चीज हमको नजर नहीं आ रही, जैसे रिश्तों में बिगाड़ करना, ताल्लुकात में बिगाड़ करना, लोगों के जो है जो आपस में दिल में मैल पैदा करना, ये कितना कॉमन है आप देखिए। फसाद पैदा करना ये मुनाफिकीन का काम है, चुगली करना, गीबत करना, इधर की बात उधर लगाना, क्या ये फसाद पैदा करना नहीं है? कितना कॉमन है, पांच फ्रेंड्स का अगर ग्रुप है, पांच बहनों का, तीन बहनें, चार बहनों का अगर ग्रुप है, पांच दोस्तों का अगर ग्रुप है, वहां पर भी फसाद लगाया जाता है, इधर की बात उधर लगा देना, इधर का जो है इनकी बात वहां लगाना। अच्छा, इधर की बात उधर लगाना, उसमें चार मसाले लगाकर लगाना, अब आप बताइए। और उसको फिर क्या कहना, इस्लाह का नाम देना, उसको ये कहना कि मैं तुम्हारी वेलविशर हूं। फिर ये यानी आप यहां पर फसाद लगा दिए दो बहनों के बीच में, या बहन भाई के बीच में, या दो रिश्तेदारों के बीच में, और फिर उसको इस्लाह का नाम देना कि मैं तो तुम्हारी बेहतरी के लिए कर रही हूं, मैं तो इसलिए कर रही हूं क्योंकि मैं तुम्हारा भला चाहती हूं, मैं तो इसलिए कर रही हूं क्योंकि मैं तुमको आगाह करना चाहती हूं, मैं तुमको वार्न करना चाहती हूं, मैं तुम्हें बताना चाहती हूं। यानी फसाद कर रहे हैं, दो के बीच में लड़ाई लगा रहे हैं, दो के रिश्ते खराब कर रहे हैं, दो के दोस्ती खराब कर रहे हैं, और फिर इसको इस्लाह का नाम दे रहे हैं। सबसे पहले यहां की बात वहां लगाना जो है, स्टॉप डूइंग दिस। अगर आप प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं तो फिर आपको बीच में पड़ना है, अगर आप प्रॉब्लम नहीं सॉल्व कर सकते हैं तो बीच में नहीं पड़ना है, इससे सिर्फ दिलों को खराब कर रहे हैं। अपना मुंह बंद करना ये बेहतर है। ये गीबत, तोहमत, फसाद सारी कैटेगरीज के अंडर जो है ये आएगा। छोटी सी मैं आपको एक बात बताती हूँ, एक छोटा एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ, ठीक है? आप अपने वालदैन के घर गए, अपने पेरेंट्स के घर गए, आपकी मदर जो है या आपकी वालदा आपके भाभी से खुश नहीं है, ठीक है? और वो आकर जो है आपके सामने कहा है कि मैं उनसे खुश नहीं हूं, ऐसे ऐसे कुछ भी जो है, जो भी है बताए, तो आप इस मामले के साथ फसाद भी कर सकती हैं, आप इस मामले के साथ इस्लाह भी कर सकती हैं। जैसे आप अपनी माँ को समझाएंगे, आपकी माँ उस चीज को वैसे लेंगी। आप अगर कहेंगे हाँ आप भी छोड़िए मत, ऐसा वैसा वैसा, उनका तो ऐसा, उनका तो रवैया ऐसा, मेरा भाई भी बदल गया, आप इस पर्सपेक्टिव से बताएंगी तो फिर ये फसाद है। आप कहेंगे कि हाँ अम्मी मेरे घर में भी मुझे प्रॉब्लम होती है, आए हैं थोड़ा टाइम दीजिए, एडजस्ट हो जाएंगे, उनके भी बच्चे हैं, वो भी इंसान है, वो भी थकती होंगी, आप बड़े हैं, आप दरगुजर कर दीजिए, आप हमको जैसे लेकर चलते थे आप उनको भी लेकर चलिए, ये इस्लाह हुआ। आप अपनी माँ की जो है हमदर्दी के लिए कहती है कि मेरी माँ को ऐसी तकलीफ है, आप बढ़ावा देती हैं, तो फिर ये क्या हो जाएगा, फसाद हो जाएगा। ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम सेम वही चीज को फसाद बनाएं या इस्लाह बनाएं। तो ये फसाद करना और इसको फिर इस्लाह का नाम देना, कि क्या इस्लाह का नाम देना है, कि मैं जो है मैं तो भलाई कर रही हूं, मैं तो आपकी वेलविशर हूं, दिस इज ऑल फसाद, और फिर उसको कहना कि इस्लाह का नाम देना। और अल्लाह ताला कह रहे हैं कि यही लोग फसादी है लेकिन शऊर नहीं रखते। कहीं हम ऐसे कहीं फसाद में तो इन्वॉल्व नहीं हो गए? मेरा नमाज, मेरा रोजा, मेरा बुरखा, मेरा पर्दा, मेरी दाढ़ी, मेरा सूद न लेना, मेरा रिश्वत न देना, ये सब के बारे में मेरी सोच क्या है, ये हमें सोचना है। क्योंकि मुनाफिकीन क्या करते हैं, वो कहते हैं कि ईमान लाने वाले बेवकूफ है,
तो मेरा इन सारे चीजों के बारे में सोच क्या है, नमाज, रोजा, पर्दा, बुर्का, दाढ़ी, सूद न लेना, रिश्वत न देना, ये सारी चीजें मुझे बेवकूफी तो नहीं लगती? अगर बेवकूफी लगती है या फिर दीन की किसी भी बात के ऊपर प्रैक्टिस करना मुझे बेवकूफी लगती है, तो फिर अगेन सोचने वाली बात यहां पर है। फिर उसके बाद मुनाफिकीन की सिफत में क्या है कि वो क्या करते हैं, जब अकेले होते हैं अपने शयातीन के साथ, यानी अपने लोगों के साथ जब होते हैं, कहते हैं कि हम तो जो है ईमान वालों के सामने ऐसे ही धोखा दे रहे थे या फिर उनका जो है मजाक उड़ा रहे थे। यहां पर सोचना है कि इस्लामिक टीचर्स, इस्लामिक स्कॉलर्स, इस्लामिक क्लासेस, या फिर जब मैं उमरा, हज या मक्का मदीना में हूं तो फिर वहां मेरा क्या रवैया होता है, महफिलों में कहीं मैं जो है सदक़े तो नहीं देती हूँ, महफिलों में लंबी लंबी नमाजें तो नहीं पढ़ती हूँ, दिखावे के बातें तो नहीं करती हूँ, और फिर उन लोगों का, प्रैक्टिसिंग मुस्लिम्स का मैं मजाक तो नहीं उड़ाती हूँ। ये मुझे अपने आप को चेक करना है। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने उनको ढील दी है, ठीक है, ढील दी है, अल्लाह ताला ने मुझे भी ढील दी है, कहीं ये अल्लाह ताला का मजाक तो नहीं है? यानी आज मैं अपने जिंदगी में सुकून से हूँ, चल रही हूँ, फिर रही हूँ, खा रही हूँ, पी रही हूँ, मजे से रह रही हूँ, हालांकि मैं अल्लाह ताला की नाफरमानी कर रही हूँ, तो इसको ब्लेसिंग नहीं समझना है। अगर अल्लाह ताला की नाफरमानी के बावजूद जिंदगी बहुत आराम से बसर कर रहे हैं तो फिर ये वार्निंग है, कहीं अल्लाह ताला की ढील तो नहीं है। देन उन लोगों ने क्या कर लिया, यही लोग, उन लोगों ने खरीद ली गुमराही को बदले हिदायत के, दुनिया को प्रेफर किया आखिरत के ऊपर। मेरी जिंदगी का मकसद क्या है, मेरी सबसे बड़ी डिजायर क्या है? हर एक की जिंदगी की सबसे बड़ा मकसद होता है, सबसे बड़ी डिजायर होती है, मेरा क्या है, मेरी सबसे बड़ी डिजायर, मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है? क्या जन्नत का हुसूल है, क्या अल्लाह ताला को राजी करना है, या दुनिया की कोई अचीवमेंट है? अगर दुनिया की कोई अचीवमेंट है, अगर दुनिया की कोई अचीवमेंट मुझे जन्नत से, अल्लाह ताला की रजा से ज्यादा है मेरे दिल में या मुझे हासिल करने में या मेरे मकसद में, तो फिर अगेन जो है यहां पर मुझे सोचना है कि कहीं मैंने गुमराही को हिदायत के बदले तो नहीं ले लिया। दुनिया की किसी अचीवमेंट के लिए, कोई चीज हासिल करने के लिए मैं सब कुछ कुर्बान कर सकती हूं, हिदायत को भी, अल्लाह ताला की रजामंदी को भी, तो फिर मैंने हिदायत के बदले जो है गुमराही को चुन लिया। ये चूज करना है, ये समझना है, ये अपने आप को चेक करना है कि वेयर डू आई स्टैंड। ये जो है देखने में बहुत सिंपल आयत है, लेकिन जब हम इसको बहुत गहराई से देखते हैं तो फिर अपने आप के गिरहबान में झांक कर देखना है। सबके लिए एप्लीकेबल है ये, सबके लिए, कोई इस जो है एग्जेम्प्टेड नहीं है इससे। कोई ये नहीं कह सकता कि नहीं मैं तो जो है दूध की धुली हूं, मैं तो जो है 100% प्रैक्टिस कर रही हूं। इंसान है, ऊपर नीचे आते हैं, तखवे के लेवल्स, ईमान के लेवल्स जो है ऊपर नीचे होते हैं, लेकिन फौरी अगर हम अपने आप को दुरुस्त कर लें तो फिर ये बेहतर है, ठीक है। चलिए आगे जो है हम आयात लेते हैं। जैसे मैंने पिछले सेशंस में बताया था कि मुनाफिकीन की दो कैटेगरीज है, ठीक है, एक आमली मुनाफिकीन और एक एतकादी मुनाफिकीन। अमली मुनाफिकीन कौन होते हैं और एतकादी मुनाफिकीन कौन होते हैं? एतकादी मुनाफिकीन जो है वो कुफ्र के करीब, एतकादी मुनाफिकीन यानी जो दिल से ईमान नहीं लेकर आए लेकिन सिर्फ प्रिटेंड करते हैं कि वो ईमान वाले हैं, क्योंकि उनके इसके अंदर दो मकसद होते हैं, एक ये कि ईमान वालों के साथ बैठें, देखें, उनकी जासूसी करें कि वो क्या करते हैं, और फिर उनके खिलाफ जो है क्या करें, प्लान्स बनाएं, ठीक है, ये है। और फिर लोगों को कंफ्यूज करें कि पहले ईमान लेकर आए फिर वहां जाकर कुछ ऐसे काम करें जिससे जो है उनको नुकसान पहुंचाए। यानी बेसिकली दिल में ईमान बिल्कुल नहीं होता है एतकादी मुनाफिकीन के, और वो सिर्फ जो है मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने की नीयत से उनके ग्रुप में शामिल होते हैं और प्रिटेंड करते हैं कि वो मुसलमान हैं। देन अमली मुनाफिकीन वो कौन होते हैं? अमली मुनाफिकीन वो मुनाफिकीन होते हैं जो दिल से तो ईमान लेकर आए लेकिन ईमान का लेवल बहुत कम होने की वजह से या
पक्का ईमान ना होने की वजह से वो क्या करते हैं, प्रैक्टिस नहीं करते हैं। जब उनको कोई फायदा लगता है तो फिर जो है जल्दी जल्दी बढ़ चढ़ कर काम करते हैं, जब कोई फायदा नहीं लगता तो फिर क्या करते हैं, चुप खड़े हो जाते हैं और जो काम करना है वो नहीं करते हैं। जैसे सैक्रिफाइसेस अगर चाहिए या कुछ कुर्बान करना है तो फिर वो नहीं करते, लेकिन कोई फायदा नजर आ गया तो फौरी जो है कर लेते हैं और अपने आप को मुसलमान की कैटेगरी में जो है वो डालते हैं। तो अब यहां पर इन दोनों को अल्लाह ताला जो है दो मिसालों के साथ हमको एक्सप्लेन कर रहे हैं। आयत नंबर 17, मसलुहुम, मिसाल उनकी, किन की मिसाल, मुनाफिकीन की मिसाल, का मसली, जैसे मिसाल है, ठीक है। मसलुहुम और का मसली दोनों का रूट एक ही है और का जो है वो प्रीफिक्स किया हुआ है जैसे के, ठीक है। मिसाल उनकी जैसे मिसाल है, अल्लदी उस शख्स की, इस तौकद जिसने रोशन किया, ठीक है, या जिसने जलाई, नारा आग, यानी अब अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं मिसाल उनकी जैसे मिसाल है उस शख्स की जिसने जलाई आग, फलम्मा फिर जब, अदाअत रोशन कर दिया, माहौलहू उसका माहौल, यानी अब यहाँ पर इसको आहिस्ता से आराम आराम से समझिए, ठीक है। अब अल्लाह ताला यहाँ पर बता रहे हैं मिसाल से, यानी एग्जाम्पल से एक्सप्लेन कर रहे हैं कि उनकी मिसाल, किन की मिसाल, मुनाफिकीन की मिसाल ऐसी है जैसे उस शख्स के जैसे जिसने जलाई आग, फिर जब उसने रोशन कर दिया माहौल, यानी अगर हम माशरा देखेंगे, सोसाइटी देखेंगे, ठीक है, पहले क्या था, पूरा अंधेरा था, कुछ भी नहीं था, अंधेरा यानी कुफ्र के अंधेरे, जहालत के अंधेरे, मुनाफिकीन तो खैर बाद में कैटेगरी आई, लेकिन पूरा अंधेरा है, कोई गाइडेंस नहीं है, कोई हिदायत नहीं है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और आने के बाद उन्होंने क्या किया, ईमान की रोशनी को जगाया, तो कुफ्र के अंधेरे और जहालत के अंधेरे ये सारी चीजें मिट गई, ठीक है, क्लियर है। पहले अंधेरे है किसके, जहालत के, कुफ्र के, कोई हिदायत नहीं है, अंधेरा ही अंधेरा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, ईमान लेकर आए, कुरान लेकर आए, पूरे माहौल को जो है उन्होंने क्या किया, रोशन कर दिया। अब माहौल को रोशन कर दिया, गाइडेंस है, कुरान है, लेकिन मुनाफिकीन के दिल में कुफ्र है, उनकी हटदर्मी है, उनकी नाफरमानी है, तो अल्लाह ताला क्या किए, ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम, ले गया अल्लाह ताला नूर उनका, उनका यहाँ पे किसका, मुनाफिकीन का, वतारकहुम और छोड़ दिया उनको, फी ज़ुलुमातिन अंधेरों में, ठीक है, ज़ुलुमात प्लूरल है, अंधेरों में, ला युबसिरून नहीं वो देखते, देखते क्या नहीं देखते, हिदायत को नहीं देखते, सही चीज को नहीं देखते, सुम्मुन बुक्मुन उम्युन बहरे है, गूंगे है, अंधे है, बहरे गूंगे अंधे यानी फिजिकली नहीं, खैर की बात, हक की बात, भलाई की बात वो जो है सुनाई नहीं देती, वो बोल नहीं सकते, देख नहीं सकते, जो अल्लाह ताला ने दीन की नेमत दी है वो देख नहीं सकते, फहुम तो वो कौन, ये एतकादी मुनाफिकीन, ला यरजिउन नहीं वो पलटेंगे, किसके तरफ नहीं पलटेंगे, अल्लाह की तरफ नहीं पलटेंगे, हिदायत की तरफ नहीं पलटेंगे, हक की तरफ नहीं पलटेंगे। समझ आई बात यहाँ पर, यानी अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, कुरान आई, ईमान आया, लेकिन इसको रिजेक्ट करने की वजह से, इसको जो है नहीं मानने की वजह से अल्लाह ताला ने अंदर का नूर जो है वो क्या किया, उसको ले लिया, यानी बाहर तो हिदायत है, बाहर तो गाइडेंस है, बाहर यानी अब देखिए आप कि कुरान है, हिदायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात है, लेकिन अंदर का नूर चला गया, समझ आई बात। अब आप देखिए कि जैसे कि हदीस में आता है कुल्ली मौलूदिन यूलदु अलल फितरा, यानी हर इंसान के फितरत के अंदर ईमान नूर हिदायत होता है, लेकिन रिजेक्शन की वजह से, कुफ्र की वजह से, मुनाफिकत की वजह से वो चला जाता है।
हमारे अंदर यानी ये जो फितरत होती है और हर बच्चा जो है फितरत के ऊपर पैदा होता है वो ये है कि हमारे अंदर एक नेचुरल फीलिंग और एक नेचुरल टेंडेंसी होती है कि हमारा कोई रब है, कोई क्रिएटर है। अब ये नेचुरल फीलिंग को राइट पाथ या राइट जो है रास्ता हिदायत कहाँ से मिलती है? कुरान और सुन्नत की वजह से मिलती है। तो जब इंसान कुरान और सुन्नत को हिदायत को रिजेक्ट कर देता है, दुनिया को प्रिफर करता है, तो फिर बतौर सजा जैसे काफिरों के दिलों को सील कर दिया गया, यहाँ पर अंदर की रोशनी चली गई। बाहर की रोशनी कोई फायदा नहीं देती क्योंकि अंदर की ये रोशनी किसकी वजह से चली गई? अपने रिजेक्शन की वजह से चली गई। तो अल्लाह ताला यहाँ पर ये चीज बता रहे हैं एतकादी मुनाफिकीन के बारे में। देन नेक्स्ट एग्जाम्पल जो है वो अमली मुनाफिकीन के बारे में है, ठीक है? क्या है? औ या कफ़य्यिबिम, जैसे मिसाल है जोरदार बारिश की, ठीक है? अब जोरदार बारिश क्या चीज है इसको भी धीरे धीरे समझिए। जोरदार बारिश दीन इस्लाम के अहकामात है, कुरान है, वही है, वो ऐसी है जैसी बारिश आ रही है, अल्लाह ताला की जो है बरकत, अल्लाह ताला की ब्लेसिंग। कहां से? मिनस समाई, आसमान से। फी ही, उसमें, किसमें? बारिश में। जुलुमातुन, अंधेरे है, जुलुमात भी प्लूरल है, अंधेरे हैं। वराजुन, और कड़क है। अब आप देखिए वही आ रही है, कुरान आ रही है, कुरान के अहकामात आ रहे हैं, उसमें जो है अंधेरे हैं और कड़क है, यानी जब दीन में दाखिल होंगे तो फिर क्या होगा? अहकामात है, डूज एंड डोंट्स है, ये करना है या वो करना नहीं है, ये सारी चीजें होंगी। तो फिर यहां पर अंधेरे है और कड़क है, यानी इसके अंदर तुम्हारे लिए कुछ टेस्ट आएंगे, कुछ मुश्किलात आएंगे, क्योंकि जब ईमान लेकर आते हैं तो फिर उसमें क्या है, आपको आजमाइशें तो आएंगी आएंगी। और बर्कुन व बर्कुन, और बिजली है, यानी कामयाबी भी है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ जो है अपने क्या कहते हैं अपने कि सिर्फ टेस्ट या सिर्फ वो नहीं, लेकिन कामयाबी भी है, दुनिया की भी कामयाबी है और आखिरत की भी कामयाबी है। वह फिर वह बर्कुन, और बिजली है, ये जालूना, वो डाल लेते हैं, कौन डाल लेते हैं? मुनाफिकीन डाल लेते हैं, असाबियाहुम, उंगलियां अपनी, फी आजानिहिम, अपने कानों में, अपने कानों में यानी सुनना नहीं है। क्यों नहीं सुनना है? क्योंकि ये डूज, ये डोंट्स, ये जो है टेस्ट, ये जो है अपने क्या कहते हैं ये अहकामात, ये बहुत सख्तियां लगती है, नहीं सुनना है हमको, इसलिए जो है कानों में उंगलियां डाल लेते हैं। मिनस सवाई, बिजली की कड़क से, हज़र अल मौत, बचने के लिए मौत से, यानी ये अहकामात, ये डूज, ये डोंट्स, ये अपनी मर्जी के खिलाफ अल्लाह ताला की रजामंदी के लिए जो जिंदगी गुजारना है वो उनको मौत लगती है। वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन, और अल्लाह ताला इहाता करने वाले है काफिरों को। यानी अब अल्लाह ताला यहाँ पे कुफ्र, काफिर कहा गया है, क्यों? इनकार करने वाला। कुफ्र का मतलब क्या है? इनकार करने वाला, तो जो अल्लाह ताला के अहकामात का इनकार करता है, जो है दीन के ऊपर चलने के लिए राजी नहीं है, जो सैक्रिफाइस करने के लिए राजी नहीं है, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ताला इहाता किए हुए, घेरने वाला है। इहाता और घेरने वाले का क्या मतलब है? यानी अब आप देखिए, चाहे हम अमल करें चाहे हम अमल ना करें, चाहे हम हिदायत पर हो चाहे हम हिदायत पर ना हो, चाहे जो है हम एक्सेप्ट करें या नहीं एक्सेप्ट करें, हम कहीं और जा नहीं सकते हैं। हम में से कोई ये कह सकता है कि मैं अपनी मर्जी से मरने के बाद अल्लाह के पास नहीं जाऊंगी? हम में से कोई ये कह सकता है कि मैं अल्लाह ताला के पास हिसाब किताब नहीं दूंगी? हम में से कोई ये कह सकता है कि मैं कयामत के दिन खड़े होकर अपना अमलनामा नहीं दिखाऊंगी? यानी अल्लाह ताला हमको घेरे हुए हैं, ना हम जो है इस दुनिया से भागकर कहीं जा सकते हैं,
ना अल्लाह ताला से भागकर अपने हिसाब से बच सकते हैं। यानी अल्लाह ताला के पूरे ग्रिप में है हम। अल्लाह ताला हम सोच रहे हैं कि माय लाइफ माय विश माय डिजायर, मेरी जिंदगी मैं अपने हिसाब से जियूं, लेकिन फाइनली वेयर आर वी गोइंग, एवरीथिंग इज बीइंग रिकॉर्डेड। और ये सारी चीजों को अल्लाह के सामने जो है बताना है, हिसाब देना है। अल्लाह ताला हमको घेरे हुए हैं, हम कहीं भागकर नहीं जा सकते हैं। यकादू करीब है, अलबरकू बिजली, यख्तफू उचक ले या छीन ले, अब फौरहुम निगाहें उनकी। यानी अल्लाह ताला यहां पर कह रहे हैं ये अमली मुनाफिक जो है उनके, क्योंकि ये अमली मुनाफिक जो होते हैं कमी कोताही होती है, ईमान जो है स्ट्रांग नहीं होता, तो जैसे काफिरों के आंखों के ऊपर पर्दा है तो इनकी भी निगाहों को अल्लाह ताला जो है छीन सकते हैं। कुल्लमा अदा, जब कभी उसने रोशन किया, लहुम उनके लिए, मशौ फीही वो चल पड़े उसमें। यानी जब फायदे नजर आए तो चल पड़े मुसलमानों के साथ, जब फायदे नहीं नजर आए तो फिर जो है वो नहीं किए। यानी दीन में अगर कोई फायदा नजर आया, मुसलमानों के साथ जो है अगर कोई फायदा नजर आया तो मुसलमानों के साथ चल पड़े। वह इज़ा अवलमा, और जब उसने अंधेरा किया, अलैहिम उन पर, कामू वह खड़े हो गए। यानी जब मुश्किलात आई तो फिर प्रैक्टिस नहीं किए, तो किनारे पर खड़े हैं। यानी बिल्कुल ऐसे किनारे पर खड़े हैं कि फायदा नजर आया चल पड़े, नुकसान नजर आया या फिर सैक्रिफाइसेस देना है या कोई चीज कुर्बान करना है तो फिर खड़े हो गए। वलौ शा अल्लाहु, और अगर चाहता अल्लाह ताला, लذهب अलबत्ता ले जाए, भी समाईहिम उनके समाक, व अबसारहिम और उनके निगाहों को। यानी जैसे काफिरों के लिए जो है सब कुछ सील हो गया, उनके उनको नजर नहीं आता, उनके जो है दिलों के ऊपर मोहर है, कानों के ऊपर मोहर है, आंखों के ऊपर मोहर है, अगर अल्लाह ताला चाहे तो मुनाफिकीन के भी जो है लिए ऐसे ही कर सकते हैं कि उनकी समात उनकी निगाहें चली जाए। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, अला कुल्ली शैइन क़दीर, ऊपर हर चीज के कुदरत रखने वाले हैं। यानी अल्लाह ताला के लिए कोई ये बात इम्पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अल्लाह ताला चाहे तो कभी भी जो है आंखों को, यानी यहाँ पर आंखें ले जाए, कानों के ऊपर वो हो जाए, क्या मतलब है इसका? मतलब कि हक नहीं देख सके। और अगर हक नहीं देख सक रहे हैं, हक नहीं सुन सक रहे हैं, हक समझ नहीं आ रहा, हिदायत से दूर हो गए, तो ये अल्लाह ताला की तरफ से सजा है बिकॉज ऑफ रिजेक्शन। ये हम पहले भी ले चुके हैं। तो अल्लाह ताला हर चीज के ऊपर कुदरत रखने वाले हैं, लेकिन अल्लाह ताला मोहलत दिए हुए हैं। क्यों? क्योंकि ये बीमारी है, यानी ईमान की कमजोरी, प्रैक्टिस नहीं करना, बात जब हक आती है लेकिन उसके ऊपर अमल नहीं करना, ये बीमारी है। तो ये अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ताला चाहे तो काफिरों की तरह अमली मुनाफिकीन को भी जो है हिदायत से दूर कर सकते हैं, लेकिन यानी अल्लाह ताला जो है अला कुल्ली शैइन क़दीर है, अल्लाह ताला के लिए कोई भी चीज इम्पॉसिबल नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला जो है मोहलत दिए हुए हैं। यहाँ पर इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि कुरान की ये जो मजबूत आयात है, यहाँ पर अल्लाह ताला मुनाफिकीन की कमजोरियों को खोल खोल कर बयान कर रहे हैं। इन्हें कितनी डिटेल में अल्लाह ताला कमजोरियों को बता रहे हैं, आप देखिए कितनी डिटेल में। और जैसे मैं आपको बताई, यहाँ पर अंधे होना, बहरे होना, इसके बारे में सूरह हज आयत नंबर 46 में आता है, फइन्नहाला तअमल अबसारु, वो जो अंधे है वो उनके आंख अंधे नहीं है, वलाकिन तामल कुलूबुल लतीफिस सुदूर, लेकिन उनके दिल अंधे है जो उनके सीनों में है। यानी अंधे यानी यहाँ पर आंखों से अंधे नहीं है, दिलों से अंधे हैं कि उनको हिदायत नहीं पहुंचती। और ये जो किनारे किनारे का ईमान जो मैं आपको बताई, किनारे का ईमान यानी फायदा दिखा आ गए, फायदा नहीं दिखा खिसक लिए, तो इनके बारे में भी सूरह हज आयत नंबर 11 में आते हैं, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ نِطْمَأَنَّ بِهِ, और लोगों में से बाज ऐसे भी है जो किनारे पर अल्लाह की इबादत करते हैं, अगर इनको कोई दुनियाई फायदा पहुंचता है तो मुतमईन हो जाते हैं। तो अब आप देखिए दुनियाई फायदा, जैसे अगर हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में देखेंगे,
बदर जंग बदर के वक्त जो है मुसलमानों की जीत हुई, उनकी जो है इज्जत हुई, तो फिर आकर मिल गए। लेकिन नुकसान जैसे सैक्रिफाइसेस जंग उहुद जंग तबुक वगैरह, तो रेडी नहीं है सैक्रिफाइसेस के लिए। दुनिया में जो है जो फायदे मिले पहुंच गए, जैसे कि मैं आपको बताई कि दीनी महफिलों में अलग रवैया है, लेकिन दुनिया में अलग रवैया है। मुसलमानों के साथ अलग रवैया है, काफिरों में जब उठते बैठते हैं तो अलग रवैया है। जब नजर आता है कि मैं मुसलमान हूँ, ये जो है शो करूँ तो फायदे है, तो फिर मुसलमान बन गए। जब ये लगा कि मुसलमान हूँ या मैं प्रैक्टिसिंग हूँ, ये शो करूँगी तो मुझे जो है नुकसान है, अपना जो है ईमान साइड में रख दिया। ये नहीं चलेगा। हम मुसलमान हैं तो हर जगह हर तरह हर महफिल में हर वक्त अल्लाह की रज़ा के लिए हमको अपनी ज़िंदगी गुजारना है। अब ये तो हो गया दुनिया के फ़ायदे, अब आखिरत में क्या हाल होगा? आखिरत में ईमान वालों के ईमान के हिसाब से जो है उनका नूर होगा। ठीक है, जैसे हम नूर की बात किए और उजाले की जो है बात किए, कुछ का नूर जो है मीलों तक उजाला होगा। ठीक है, कुछ का नूर जो है मीलों तक उजाला होगा, कुछ की रोशनी बुझेगी जलेगी, कुछ रोशनी से जो है बिल्कुल महरूम होंगे, जिनके बारे में सूरतुल हदीद आयत नंबर 13 में आता है, यकूलू कहेंगे अल मुनाफिकूना मुनाफिक मर्द, वल मुनाफिकातू और मुनाफिक औरतें, लिल्लजीन आमनू उन लोगों से जो ईमान लाए है, क्या कहेंगे? उंजुरूना हमारा इंतजार करो, नक्तबिस हम हासिल करें, बिन नूरिकुम तुम्हारे नूर से, क़ील अरजिऊ कहा जाएगा पलट जाओ, वराअकुम तुम्हारे पीछे, फल्तमिसू नूरा और तलाश करो नूर को। यानी ये मुनाफिकीन दुनिया में जिस तरह फ़ायदा नज़र आया तो मिल गए और फ़ायदा नहीं नज़र आया तो खिसक लिए, आखिरत में भी वैसे ही होगा। वहां पर क्या करेंगे ये मुनाफिक मर्द और औरतें? ईमान वालों से कहेंगे रुको रुको, हम तुम्हारे जो नूर है उससे थोड़ा सा नूर ले ले, कहा जाएगा पलटो और अपना नूर खुद तलाश करो। उसी तरह सूरह हदीद आयत नंबर 12 में आता है, यौम तरल मुमिनीन वल मुमिनाती यसअ नूरहुम, तुम देखोगे उस दिन जो है मुमिन मर्द और मुमिन औरतें दौड़ रहा होगा उनका नूर, बैन ऐदीहिम व बि अयमानिहिम उनके आगे उनके दाएं, यानी जो मोमिन होंगे उनका नूर आगे पीछे ऊपर नीचे आमाल के हिसाब से दौड़ रहा होगा, और ये नूर पुल सिरात पर भी होगा, कुछ का पहाड़ की तरह होगा, कुछ के खजूर के दरख्त की तरह होगा, और सबसे कम नूर उस शख्स का होगा जिसकी रोशनी उसके अंगूठे में होगी, कभी कभी जलेगी और कभी कभी बुझ जाएगी। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि क़यामत के दिन अहले तौहीद में से हर एक को नूर अता किया जाएगा, मुनाफिक के नूर गुल हो जाएंगे यानी बुझ जाएंगे। तो मोमिन ये मंजर देखेंगे, जब मोमिन देखेंगे कि मुनाफिकीन का नूर जो है वो तो बुझ गया, वो तो गुल हो गया, तो फिर वो क्या करेंगे? वो डर जाएंगे और दुआ करेंगे, जिसका जिक्र सूरह तहरीम आयत नंबर 8 में आता है। वो क्या दुआ करेंगे मोमिन? रब्बना अतमिम लना नूरना, ए हमारे रब पूरा कर दे हमारे लिए हमारे नूर को। तो इस तरह अल्लाह ताला यहाँ पर दो तरह के मुनाफिकीन के एग्जाम्पल के साथ समझाए हैं कि कैसे मुनाफिकीन होते हैं, उनका नूर कैसा होता है, दुनिया और आखिरत में उनका क्या अमल होता है, और वो अल्लाह के नज़र में क्या चीज़ है। और इस तरह तीन तरह के लोगों के बारे में बिगिनिंग से यहाँ तक अल्लाह ताला मुत्तकी काफिर और मुनाफिक तीनों कैसे होते हैं, तीनों के सिफात कैसे होते हैं, तीनों का रवैया कैसा होता है और तीनों का अंजाम क्या होगा, ये अल्लाह ताला बहुत क्लियरली यहाँ पर बता दिए हैं। अगर आपको हमारे लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं तो YouTube पर लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني اقبل صلاتي وللصواب بالديني إليك مرادي وموعدي
كتابك معتدي ومقتدي بنبيك.